ज़िक्र इलाही की आवाज़ आती है इस दरबार से, कोई मायूस होके नहीं लौटा इस दरबार से। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तो आज हम आए हैं भूज तालुका के एक छोटे से गांव लेर, और लेर के जंगल में एक ऐसे अल्लाह के वली कामिल जहां आवाज़ आती है ज़िक्र इलाही की, कोई मायूस होके नहीं लौटा इस सखी दरबार से। रखते हैं वो जल्दी पूरी हो जाती है। आपके दरबार में से कई लोगों को भागना पड़ा था। आप बहुत ही जलाली और जमाली वली कामिल सैयद शकीशा रहमतुल्लाह अलैह का दरबार। नाज़रीन, यहाँ पर दिल को बहुत ही सुकून मिलता है और आप जरूर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। तो आज हम आए हैं फिर से एक नए ब्लॉग और नए वीडियो के साथ। भूज से तकरीबन 16 किलोमीटर दूर लेर गांव के जंगल में, और यहाँ एक वली कामिल सैयद शकीशा पीर रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार पाक है। तो हम अंदर से इनकी ज़ियारत करवाएंगे आपको। और पास में एक छोटी सी झील है, ये देखिए। और इसका पानी बहुत ही मीठा है। और वहाँ पे ऊपर बीबी माँ की मज़ार पाक है, ओ वहाँ पे ऊपर। और ये मज़ार पाक है सैयद शकीशा पीर रहमतुल्लाह अलैह की। इनके बरोबर पीछे एक बहुत सा बड़ा तालाब है, जो हम वीडियो में आपको आगे दिखाएंगे। चलिए अंदर से ज़ियारत करवाते हैं। बंदा बनना है तो खुदा का बन, जो फ़कीरों को भी शहंशाह बना देता है। अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले तो ये अल्लाह वाले अल्लाह से मिला देते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तो आज हम आए हैं भूज तालुका के एक छोटे से गांव लेर, और लेर के जंगल में एक ऐसे अल्लाह के वली कामिल जिनके दरबार में से बीच जंगल में इनकी कब्र मुबारक में ज़िक्र इलाही की आवाज़ रोशन होती है, आवाज़ आती है। कई लोगों ने बताया शाम के बीच यानी मगरिब और ईशा के बीच में कई लोगों ने ज़िक्र इलाही की आवाज़ सुनी है। मज़ार पाक में से आवाज़ आती है ज़िक्र इलाही की, माशाअल्लाह। और नाजरीन, यहाँ पे कई लोग के बिगड़े काम बन जाते हैं, माशाअल्लाह। किसी शायर ने खूब कहा, निगाह वली में वो तासीर देखी है, निगाह वली में वो तासीर देखी है, बदलती हजारों की तकदीर देखी, माशाअल्लाह। और नाजरीन, यहाँ पे कई लोग के बिगड़े काम बन जाते हैं, माशाअल्लाह। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, निगाह वली में वो तासीर देखी, निगाह वली में वो तासीर देखी, बदलती हजारों की तकदीर देखी, माशाअल्लाह। और नाजरीन, यहाँ से कोई कभी मायूस नहीं लौटा, सबकी झोलियाँ भर गई हैं, कोई खाली हाथ नहीं लौटा। अभी हमने शकीशा पीर रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार पाक की ज़ियारत कर ली। अब मैं आपको बीबी माँ की मज़ार पाक की ज़ियारत कराऊंगा, लेकिन वहाँ मर्द को जाना मना है, तो मैं आपको दूर से ही दिखा दूँगा। देखिए बीबी माँ की मज़ार पाक। और इनके बरोबर पीछे एक तालाब है, देखिए ये तालाब बहुत बड़ा सा तालाब है। और
पूरा लोकेशन हम आपको। ये आपकी मज़ार पाक है, इसके बरोबर ऊपर बीबी माँ की मज़ार पाक है। आपकी मज़ार पाक के पास में ही एक छोटा सा तालाब है जिसका पानी बहुत मीठा है। और इनके बरोबर पीछे की साइड एक बड़ा सा तालाब है। ये देखिए, यहाँ बहुत से मगर और सांप बहुत है यहाँ पे। और नाजरीन, इस सखी दरबार में बीच जंगल में कई लोग अपनी मुराद लेके आते हैं और अपनी दिल की मुराद पाके जाते हैं। कोई भी मायूस होके नहीं गया। जिन लोगों ने हमें बताया सब ने यही बताया, आज तक कोई इनके दरबार में से मायूस नहीं गया। किसी की मुराद जल्दी पूरी हो गई और किसी की मुराद टाइम लगा, थोड़ा देर हुई, लेकिन पूरी सबकी हो गई यहाँ मुराद। खाली हाथ नहीं लौटा। सैयद सखी शाह रहमतुल्लाह अलैह के दरबार से और एक मज़ार पाक है जो बरोबर तालाब के पीछे है वहाँ पे। तो वहाँ भी हम आपको ज़ियारत करवाएंगे इंशाअल्लाह। और यहाँ का लोकेशन माशाअल्लाह इतना खूबसूरत है, एक बार जरूर आप यहाँ आइए और ज़ियारत कीजिए। और यहाँ पे सांप और मगर हैं अपनी सेफ्टी। नाज़रीन, अभी हमने सैयद सखी शाह रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार पाक की ज़ियारत की और बीबी माँ की मज़ार पाक की ज़ियारत की और दोनों तालाब भी मैंने आपको दिखा दिए। और ये देखिए, एक पुराना सा पेड़ है, पता नहीं किसका है, लेकिन इस पे भी कट मारा हुआ है। और वहाँ भी एक दूसरा पेड़ है, वहाँ भी कट मारा हुआ है। कोई काटने आया था, किस वजह से काट नहीं पाया वो अल्लाह बेहतर जाने। चलिए मैं आपको अब वहाँ पे एक मज़ार पाक है, उनकी ज़ियारत करवाता हूँ। तो नाज़रीन, फाइनली हम यहाँ पहुँच आए हैं, तो हम आपको ज़ियारत करवाएंगे। और इसका नाम मुझे मालूम नहीं है, और यहाँ पे बहुत से लोग आते हैं। और नाज़रीन, ज़्यादातर यहाँ औरतें ही आती है और मन्नत मांगती है और इनकी मन्नत जल्दी पूरी हो जाती है। और ये मज़ार पाक इनकी है, हमें नहीं मालूम, हमने आसपास के गाँव वालों से मालूम ली, लेकिन किसी को भी कुछ मालूम नहीं है। सबने एक ही बात बताई कि जहाँ जो भी मन्नत रखते हैं वो जल्दी पूरी हो जाती है। और इनका नाम नहीं मालूम, यहाँ पर ज़्यादातर औरतें ही आती है। तो चलिए अंदर से ज़ियारत कीजिए। और नाजरीन, आप बहुत ही जलाली और जमाली वली कामिल हैं। कोई भी गलती होनी नहीं चाहिए आपके दरबार में। कई लोगों का यहाँ से भागना भी पड़ा है। बहुत ही
और यहाँ पे देखिए पक्षियों के लिए सब रखा गया है। यहाँ पे ये घोंसला बनाते हैं। और वाकई नाज़रीन यहाँ पर दिल को बहुत ही सुकून मिलता है और आप ज़रूर यहाँ आइए और ज़ियारत कीजिए, आपको भी दिल को बहुत सुकून मिलेगा। कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, मिलते हैं अगले